सो 30 to 40 ml मैं यहाँ पर पानी गर्म करूंगी, ठीक है। अब जो गरम हम लोग कर रहे हैं उसमें आप चलिए मेरे साथ, मैं आपको दिखाती हूँ कि हम लोग क्या डालेंगे। हम लोग अपना ये मैजिक इंग्रेडिएंट ब्रांडी लेके चलते हैं, यहाँ पर आते हैं। सो हमने इस पानी में स्टार नीस, आप ये रेसिपीज में जो इंग्रेडिएंट यूज होने हैं वो पहले देख लीजिए। ब्रांडी, आप ब्रांडी, रम, विस्की का इसमें यूज कर सकते हैं। अगर ये नहीं करना है तो आप ब्लैक टी या ग्रीन टी का यूज कर सकते हैं, माचा टी यूज कर सकते हैं, टर्मरिक जिंजर टी यूज कर सकते हैं। हनी, जो कि मिलेट गर्ल का प्योर हनी है, वो आपको यूज करना है, ये सोर थ्रोट के लिए बहुत अच्छा है। स्टार नीस, जिसको हम लोग चक्री फल कहते हैं, वो। लेमन एंड जिंजर जूस, लेमन जिंजर जूस मैंने कंबाइन किया हुआ है। थोड़ा सा क्लोव, लौंग, दालचीनी और काली मिर्ची। तो अब हम इसको कैसे बनाएंगे। मैंने इसमें पानी डाल दिया था 40 ml के करीब। आप इसको थोड़ा ज़्यादा रखेंगे क्योंकि इसको हमें बॉईल भी करना है। सो हनी सबसे बाद में डालेगा ब्रांडी के साथ। हम लोग इसमें सबसे पहले स्टार नीस डालेंगे। देखिए, आपने एक पूरा चक्री फूल इसमें डाल देना है, फिर लेमन भी बाद में डालेगा। हाँ, जिंजर हम लोग और थोड़ा मैं इसमें यूज़ करूँगी क्योंकि हस्बैंड का ज़्यादा गला ख़राब है। मैं इसमें जो क्लोव है उसका हेड ब्रेक करके डालूंगी। मैंने इसमें 2 क्लोव्स डाल दिए हैं और बिल्कुल थोड़ा सा सिनेमन प्लस सिनेमन पाउडर, अ पिंच डालेंगे। थोड़ी सी काली मिर्च, मैंने पेपरकॉर्न के साथ पिसा हुआ पेपरकॉर्न भी डाल दिया है। थोड़ा जो जिंजर है उसको ग्रेट करूंगी। आप इसमें कच्ची हल्दी भी यूज कर सकते हैं अगर आप इसमें अल्कोहल नहीं डालना चाहते, हार्ड ड्रिंक नहीं डालना चाहते, तो आप हल्दी के साथ ही सिंपल बना लीजिए। फिर उसमें ग्रीन टी का पाउच आप ऐड कर दीजिए। सो बस अब इसको हमें बॉईल करना है और मुझे इसमें थोड़ा जायफल डालना है। ये हमने डाल दिया जायफल। अगर आप इसमें अल्कोहल नहीं डालना चाहते, आप हल्दी भी नहीं डालना चाहते हो, तो आप इसमें ब्लैक टी या ग्रीन टी का भी पाउच डाल सकते हैं। इसमें आप बॉईल कर सकते हैं, तब भी आपको बहुत आराम आएगा। पर ये उनके लिए जो अल्कोहल ऑलरेडी लेते हैं। सो अब हम इसको देखते हैं कि ये रेडी है या नहीं। जी, ये रेडी है। कप में ऐसे डाल रही हूँ। आइए, आप इसमें एप्पल का स्लाइस डाल सकते हैं, एप्पल डाल सकते हैं, एप्पल से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप इसमें ये ऐसे कीजिए। और अब ऊपर से डलेगा लेमन। लेमन बिल्कुल ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते आप ना डालिए, लेकिन ये विटामिन सी का सोर्स है। ये मिलेट गर्ल का प्योर हनी है, ये मैंने इसमें डाल दिया। ये 1 टीस्पून मैंने इसमें डाल दिया। जो भी बीमार है उसको दीजिए, रात को ले सकते हैं सोने से पहले। सो ठंड के दिनों में, बारिशों के दिनों में, जहाँ पर हम लोग सब गीले हो गए हैं और कोल्ड कफ है हर जगह पे, सो ये चीज़। चीयर्स। राइट, अगर आपको कोई और रेसिपी चाहिए या आपने कभी हॉट टॉडी एक्सपीरियंस किया है, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। एंड प्लीज़ गो एंड सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल, फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, एंड गो एंड like my Facebook channel also.